का जाना, सरकार की गली में होगा वही ठिकाना। सरकार की गली में अब सारा रास्ता आपने दुरूद पढ़ना है, फजूल बातें नहीं करनी। और सच बताऊं, जब मदीने की तरफ बस जाती है या गाड़ी जाती है और थोड़ी थोड़ी देर बाद जो बोर्ड आता है ना कि मदीना 200 किलोमीटर रह गया है, फिर थोड़ी देर बाद आता है मदीना 150 किलोमीटर रह गया है, उस वक्त जो कैफियत बनती है ना, अल्लाह अकबर, धड़कनों तुम ही कहो वक्त वो कैसा होगा, सामने मेरे जब गुंबदे खजरा होगा। बात क्या है बादे सबा, इतनी क्यों मुअत्तर है, सब्ज सब्ज गुंबद को चूम कर चली होगी। खुदा की कसम, मेरे आका जब मदीने में थे ना, उस वक्त तो गलियां कैसी महकती थी कि सहाबा रास्ते तलाश कर लेते थे नबी पाक की खुशबू से।